महाकुंभ 2025 की सुरक्षा व्यवस्था की दृष्टिगत आज महाकुंभ परिक्षेत्र में एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, सिविल पुलिस एवं अन्य सुरक्षा एजेंसियों द्वारा एक मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। मॉक ड्रिल के दौरान किसी भी प्रकार की भगदड़ होने पर किस प्रकार सुरक्षा एजेंसी कार्य करेंगे तथा अन्य एजेंसियां एवं मेडिकल टीम में घायलों को उपचार हेतु निकटवर्ती अस्पताल में शीघ्र अतिशीघ्र पहुंचा सके, इसका रिहर्सल किया गया। इस दौरान सुरक्षा एजेंसी एवं अन्य संबंधित एजेंसियां किस प्रकार कार्य करेंगे, इस पर एक समीक्षा बैठक का भी आयोजन किया गया। पूरे मॉक ड्रिल के दौरान सभी आला अधिकारी ICCC एवं कमांड सेंटर पर CCTV के माध्यम से निगरानी करते रहे। इस विषय पर जानकारी देते हुए पुलिस कमिश्नर प्रयागराज तरुण गाबा ने बताया कि सभी सुरक्षा एजेंसी को अपने परिसीमन क्षेत्र के अंदर रहते हुए कैसे कार्य करना है, इस पर विस्तृत दिशा निर्देश दे दिए गए हैं। इसके अलावा 2700 CCTV कैमरे एवं अन्य अत्याधुनिक उपकरणों से पूरे मेला क्षेत्र में निगरानी की जाएगी तथा किसी भी प्रकार की भगदड़ की स्थिति पर घायलों एवं दुर्घटना में के शिकार हुए श्रद्धालुओं को शहर एवं मेला स्थित अस्पतालों में शीघ्र अतिशीघ्र कैसे पहुंचा जाए, इसके लिए बनाए गए ग्रीन कॉरिडोर का इस्तेमाल कैसे हो पर भी विशेष ध्यान दिया गया। इस विषय पर NDRF के DIG M.K. शर्मा ने बताया कि NDRF किसी भी प्रकार की आपातकालीन स्थिति के लिए तैयार है। इस बार महाकुंभ परिक्षेत्र में असामाजिक तत्वों द्वारा दिए गए धमकियां के कारण अत्यधिक सुरक्षा व्यवस्था से सुसज्जित होकर आए हैं। इस बार बायोलॉजिकल वेपन्स डिफेंस सिस्टम के साथ साथ रेडियो एक्टिव डिफेंस सिस्टम के उपकरणों के साथ लैस हैं। इसके अलावा अन्य सुरक्षा एजेंसियों के साथ कोऑर्डिनेशन करते हुए विशेष सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित किया है। चलो, अरे एम्बुलेंस नहीं है अभी तक। उठाओ उठाओ चले ये ले लो आप लोग पीछे हो जाए। NDRF की टीमों ने आज जगह जगह पे मॉक ड्रिलिंग की है। इस मॉक ड्रिलिंग के पीछे का उद्देश्य क्या है और इस मॉक ड्रिल से क्या संदेश दे रहे हैं? इस मॉक ड्रिल का उद्देश्य ये है कि हम अपनी तैयारियों की समीक्षा करें। अलग अलग एजेंसी, अलग अलग जो संगठन यहाँ पर आपदा से संबंधित जो जहाँ पर चीज़ें संभावित घटित हो सकती हैं, उसके एक दूसरे की क्या स्ट्रेंथ है और किस तरीके से हमारे समन्वय स्थापित हम कर सकते हैं, और उसमें जो कमी पेशी होगी उनको दूर करके और संपूर्ण तरीके से हम एक अच्छे तरीके से नमूना पेश करें अगर कोई आपदा या कोई दुर्घटना होती है। इसका ये उद्देश्य है और संदेश ये है कि यहाँ पर आने वाले जो करोड़ों श्रद्धालु हैं उनके पास ये संदेश जाए कि ये जो हमारे भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार की जितनी एजेंसियाँ हैं वो पूरी तन्मयता के साथ, पूरी तैयारी के साथ हम उनकी सेवा के लिए तत्पर हैं और उनको कोई कष्ट या कोई परेशानी ना हो, उस दिशा में हम अपना प्रयास कर रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं। सर, 3 तारीख को जो फाइनल ड्रेस रिहर्सल होना है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट का, उस पर NDRF की भागीदारी कितनी रहेगी? NDRF की पूरी भागीदारी रहेगी। जितनी भी हमारी यहाँ पर टीमें हैं, जो 20 टीमें डिप्लॉय हैं, वो पूरी तरीके से एक्टिवली उसमें हिस्सा लेंगी। आज भी हमारी सभी टीमें एक्टिवली हिस्सा ले रही हैं और हम उस व्यवस्था का एक प्रमुख अंग है। सर, जिस तरीके से बायोकेमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स का इस्तेमाल हो रहा है, NDRF इसके लिए कितना तैयार है और किस तरह की इक्विपमेंट्स को यूज करेगा? इस समय इस आपदा की एक बहुत बड़ी चुनौती है, उसके लिए हम पूर्णतः सक्षम हैं। हमारे पास जितने भी इक्विपमेंट्स हैं उनको हम यहाँ पर डिप्लॉय करेंगे और उन इक्विपमेंट को चलाने के लिए जितने भी हमारे पास अच्छे एक्सपर्ट्स हैं, उसके अलावा जो भारत सरकार की रक्षा मंत्रालय की जो DRDO
और अन्य अन्य DRDE जो और डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी उनके जो एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ भी समन्वय स्थापित किया गया है और उनके सहयोग से इस चुनौती को भी हम सक्षम रूप से निपटेंगे। सर इस 543 एडेड हो गया 543 लाइव मतलब अभी कितना है। तो आप लोग सब रास्तों में देखिए सिचुएशन यहाँ ये सब है। तो आपके दिमाग में जंक्शन में क्या चल रहा है क्या होने वाला है वो सब पिक्चर पूरी क्लियर हो गई। वो इस हिसाब से बना लीजिए। यहाँ क्या हो रहा है यहाँ क्या हो रहा है एग्जिट कहाँ से हो सकते हैं और वो कैसे समझ के ना मेरा के पुराने आदमी से समझ के वो कैसे प्लान बना रहे हैं। जब रोड बनेंगे ना जिस रोड में कहाँ से एंट्री हो रही है कहाँ से एग्जिट हो रही है जो क्रिटिकल पॉइंट है वो उस हिसाब तक नहीं है 8-10-15 मैक्सिमम हो जाएगा। 3-4 तक हो जाएगा लेकिन घाट में डेवलप हो रहे हैं घाटों में प्रॉब्लम है सीतापुर में पूरे बने नहीं। अगर जो होले हो जाएंगे वहाँ तो आप कर लेंगे ना आपकी कैपेसिटी तो उतनी होनी चाहिए अगर बन गया घाट के। जो कुंभ मेला क्षेत्र में जगह जगह पर मॉक ड्रिल्स किए जा रहे हैं सर, इस मॉक ड्रिल्स के पीछे का मूल उद्देश्य क्या है, कितनी इन्फोर्समेंट इसमें डिप्लॉयड की गई है और किन किन सेक्शंस के इन्फोर्समेंट्स को लिया गया है। ये महाकुंभ मेला 2025 को सुरक्षित एवं सुव्यवस्थित बनाने के लिए विभिन्न कदम उठाए जा रहे हैं। आज हम रियल टाइम सिमुलेशन एक्सरसाइजेस कर रहे हैं। ये आपदा प्रबंधन को दृष्टिगत रखते हुए किए जा रहे हैं। इसमें अगर कोई भी प्रकार की आपदा आती है तो उसको हमारी टीम्स के द्वारा कैसे डील किया जाना है उस संबंध में रिहर्सल की जा रही है। इसमें हम चाहे ड्राउनिंग की बात हो चाहे बोट कैप्साइज की बात हो कोई फायर इंसिडेंट हो उसको मद्देनज़र रखते हुए कोई ओवर क्राउडिंग हो जाती है कोई स्टैम्पिड जैसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है तो उसको हमारी विभिन्न टीमों के द्वारा कैसे डील किया जाना है कैसे उसका निदान निकाला जाना है उस संबंध में रिहर्सल और सिमुलेशन की जा रही है। इसमें विभिन्न एजेंसीज इन्वॉल्व हैं जो हमारी जल पुलिस है फायर की टीम्स हैं लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है NDRF SDRF SDMA सब लोग मिल के इस एक्सरसाइज को कर रहे हैं। इसका उद्देश्य यही है कि जो हमारी तैयारियां हैं उसकी समीक्षा कर लें अगर उसमें कोई गैप्स हैं तो उसको समय रहते पूरा कर लें ताकि अगर मेले के दौरान कोई ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो हम तुरंत गति से उसका रिस्पांस कर सकें और उसका निदान निकाल सकें। सर सबसे बड़ी बात ये देखा गया है कि मेले के अंदर तो ग्रीन कॉरिडोर्स और इनकी सारी व्यवस्था की गई है लेकिन जब कैजुअलिटीज़ और इनको शहरी क्षेत्रों में ले जाने की बात होती है तो जितने भी कनेक्टिंग रोड्स हैं इनमें या तो जैम की स्थिति बनी रहती है या फिर कोऑर्डिनेशन के टाइम पे भगदड़ बच जाती है। इस दौरान किस तरीके से पुलिसिंग व्यवस्था रहेगी और इनको कैसे कोऑर्डिनेट किए जाएंगे। देखिए इसमें हमारी व्यवस्था रहेगी कि किसी टीम को अगर घटना वाले स्थल पे पहुंचने की आवश्यकता होती है तो वो त्वरित गति से पहुंच सके उसके लिए मार्ग उपलब्ध हो व्यवस्थाएं उपलब्ध हो कि वो वहां पहुंच सके और अगर किसी को इवैक्यूएट करने की आवश्यकता है तो चाहे रोड मार्ग से हो चाहे कुछ पोर्शन जल मार्ग से हो या इवन वायु मार्ग से अगर किसी को इवैक्यूएट करने की आवश्यकता होगी तो उस तरह की व्यवस्थाएं भी उपलब्ध होंगी।